अफगानी पराठा, और वो मैं बहुत आसान से तरीके से बनाऊंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 3 कप मैदा लिए है मैंने, और मैदा मेरा जो कप है वो 200 ग्राम का है, तो मैं इस हिसाब से मैंने 3 लिए हैं, 3 कप मैदे के लिए। अगर आपके पास छोटा है 1 ग्राम का कप है तो आप 6 कप लेंगे। तो आइए पहले डो बनाते हैं। 1 टीस्पून नमक, यीस्ट 1/4 स्पून, वाटर। अब मैं डो बनाती हूँ। बाउल में ऑयल लगाएं, 15 मिनट के लिए साइड पर रख दें। अब हम पराठे में अंदर जैसे हम ऑयल लगाते हैं, घी लगाते हैं, तो हम मक्खन लगाएंगे। तो मक्खन हमने क्या करना है, इसको पकाना है मक्खन को, और इसका कलर चेंज हो जाए बूम, तो फिर हम वो अंदर यूज़ करेंगे। तो ये आप ले आधे कप तकरीबन बटर, ये 10 मिनट मक्खन को पकाएं, मुझे कलर ब्राउन हो जाएगा। ये बबल आ गए, इसके बाद से कलर चेंज होगा। मक्खन हमने पकाया तो उसका कलर चेंज हो गया, ब्राउन हो गया। अब हम ठंडा हो जाएगा तो हम इसमें 4 चम्मच ऑलिव ऑयल डालेंगे, या आप कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं। मक्खन हमने पकाया था वो ठंडा हो गया। अब हम 4 स्पून ऑलिव ऑयल डालेंगे। कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने पहले भी बताया था। करके साइड पे रख दें। डो हम पेड़े बना के रखेंगे। सॉफ्ट डो गूंदना है। हमने 4 पेड़े बनाए। आप किसी डिश या ट्रे में भी आप लगा के ऑयल और बटर इस तरह रख सकते हैं। मिनट के लिए रख दें। पेड़े नरम हो गए, अब पराठा बनाएंगे। एक पेड़ा निकाला, इस तरह प्रेस करें, दबाते हैं, इसको हाथों से ही बढ़ाना है। बेलन यूज नहीं करना इसमें आपने।
बटर ऑलिव ऑयल लगाएंगे। कुछ आटा या मैदा डालें। दोबारा बटर लगाएंगे। इसी तरह हमने 4 पेड़े बनाने हैं। बना के रख के ऊपर बटर लगा दें। हमने पेड़े बना के रखे थे, अब हम पराठा बनाएंगे। वो बैक करेंगे, हाथों से ही आपने प्रेस करना है। बेकिंग ट्रे में आपने बटर लगाना है। कांटे से आप होल कर दें। हम बैक करेंगे, ओवन में रखेंगे। 250 पे पहले से आधा घंटा ओवन आपने गर्म करना है। उसके बाद 15 से 20 मिनट हम बेक करेंगे। सेकेंड स्टेप इस तरह भी आप बना सकते हैं। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप फ्राई पैन में बटर लगा के और इस तरह पेड़ों को फैलाकर और कांटे से होल कर दें। धीमी आंच पे 15 मिनट पकाएंगे। तो से आप कवर देते हैं। पराठे को पलट के और धीमे धीमे दबाते रहेंगे, सीख जाए अंदर तक।
15 से 20 मिनट हमने बेक किए। देखिए बन गया है पराठा, सुर्ख हो गया ऊपर से। बटर लगा दी ऊपर से। इसी तरह तमाम पराठे बनते हैं। तमाम पराठे बन गए। अब मैं आपको खा के बताती हूँ कैसे बने। बहुत मज़ेदार बने हैं, खस्ता, बहुत लजीज बने हैं। आप भी ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और हमारी वीडियो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। ये मैं जा चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.